हेलो एवरीवन, वेलकम टू फार्मरऑक्स यूट्यूब चैनल। फार्मरऑक्स के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे 5 सबसे अच्छी कफ सिरप दवाइयों के बारे में। तो हम जानेंगे इनके बेसिक यूज के बारे में, जानेंगे उनके डोज, साइड इफेक्ट एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि 5 सबसे अच्छी कफ सिरप कौन सी है। तो एक्सपर्ट लेक्चर बाय अमर सर, असिस्टेंट प्रोफेसर एंड फाउंडर ऑफ फार्मरऑक्स। थैंक यू फॉर बीइंग फार्मरऑक्स फैमिली। अपडेटेड रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाइयाँ यूज होती हैं, उनके डोज, साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस, 1 साल तक अफोर्डेबल प्राइस में फार्मरऑक्स के ऐप पर। तो एंड्रॉइड यूजर एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर कोर्स ज्वाइन करने के लिए 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, उसको जरूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे पिक्चर क्वालिटी के साथ हिंदी में एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए कफ सिरप्स के बारे में। तो कफ सिरप जो है वो ऐसे मेडिकेशन से कि जो स्पेशली जो हमें कफ होता है या फिर जो कफिंग के रिफ्लेक्सेस होते हैं उसके इलाज में यूज़ की जाती है। कफ मतलब कि जो हमें खांसी आती है, तो खांसी 2 तरह की होती है, एक सूखी खांसी होती है और एक गीली खांसी होती है, मतलब कि वेट कफ और ड्राई कफ जैसा हम कहते हैं। तो दोनों के इलाज में ये कफ सिरप्स जो है वो यूज़ की जाती है। और ये जो है वो ड्राई कफ, वेट कफ, फिर जो म्यूकस होता है कि यहाँ पे आप देखो कि आपकी ये ब्रोंकियल ट्यूब है और इसके अंदर ये जो सफ़ेद कलर का ये जो आप देख रहे हैं वो है म्यूकस। और जैसे ये म्यूकस जितना ही बढ़ता जाता है तो आपको काफ़ी अनकंफर्टेबल फील होता है। और जो म्यूकस कहा जाता है कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, आपके श्वसन तंत्र के अंदर, आपके फेफड़ों में फंस जाता है, तो काफ़ी दिक्कत आती है। जैसे ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होता है, साथ ही साथ बहुत सारे रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होते हैं। तो उसको ठीक करने के लिए कफ सिरप भी काफ़ी यूज़फुल एंड इफ़ेक्टिव साबित होती है। तो कौन सी मेन मेडिकेशंस होती है ये कफ सिरप्स के अंदर? तो उनके अंदर एम्ब्रोक्सोल रहता है, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड करके दवाई रहती है, फिर ब्रोमहेक्सिन रहता है, कोडिन रहता है, डेक्स्ट्रोमिथोर्फान, गुएफेंसिन, फिनाइलेफ्रिन, स्यूडोएफेड्रिन, साल्ब्यूटामोल और क्लोरफिनारामाइन मैलेट जैसे इंग्रेडिएंट्स जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो 5 बेस्ट कफ सिरप कौन से हैं? तो टॉप पे रहेगा बेनाड्रिल कफ सिरप, फिर सेकंड है चेस्टोन कफ सिरप करके आता है, तीसरा जो है वो कॉप्सिल कफ सिरप, फिर एस्कोरिल कफ सिरप एंड कोरेक्स सिरप। तो ये 5 सबसे बेस्ट कफ सिरप की कैटेगरी में जो है वो इंक्लूड होती है। और अब जानते हैं कि की हर्ब्स इन कफ सिरप की। हर्बल कफ सिरप के अंदर कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं? जैसे कि उनके अंदर हनी मतलब कि शहद रहता है, वसा का रहता है, मेंथोल, तुलसी, जिंजर एंड यूकेलिप्टस जैसे इंग्रेडिएंट रहते। तो टॉप हर्बल के हम ऑप्शंस देखें तो उसके अंदर हिमालय जो कंपनी है वो एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन बनाती है जिसको यहाँ पे लिखा है कि वसा का सिरप, कि जिसके अंदर लिखा है कि रेस्पिरेटरी वेलनेस के लिए ये बनाते हैं। फिर डाबर का हनी टेस्ट करके भी जो फॉर्मुलेशन है वो भी काफ़ी फेमस है, और वो आपको हर्बल तरीके से जो हर्बल मेडिकेशंस होते हैं उनको यूज़ करके आपके कफ को जो है वो ठीक करता है। और जो सिप्ला है वो कॉप्सिल का नेचुरल करके भी बनाती है, कि जिसके अंदर भी उन्होंने नेचुरल हर्बल इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। और चौथा अडुसोल करके भी एक आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी की जिसके अंदर मेन की इंग्रेडिएंट रहता है तुलसी। तो डिटेल में समझते हैं बेनाड्रिल से। बेनाड्रिल के इंग्रेडिएंट्स की हम बात करें तो 5 ml के अंदर एमोनियम क्लोराइड रहता है 138 mg जितना, फिर डाइफिनहाइड्रामाइन रहता है 14.08 mg जितना, और इथेनॉल है 0.026 ml जितना, और सोडियम साइट्रेट रहता है 57.03, और ये सभी कंटेंट रहता है पर 5 ml के। अगर आप 5 ml जितना सिरप लेते हैं तो इतनी क्वांटिटी में इंग्रेडिएंट्स जो है वो आप जो है वो लेते हैं। और उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो वो है जॉनसन एंड जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड, और ये मेडिकेशन का डोज रहता है 5 ml दिन में 2 बार जो है वो पेशेंट लेता है। और ख़ासकर ये फॉर्मूला यहाँ पे देखो लिखा है कि बेनाड्रिल के 2 वर्जन आते हैं, एक ड्राई कफ की भी फॉर्मूला आती है और एक
वेट कफ के लिए भी आता है। जो ड्राई कफ होता है उसके लिए अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान एक की इंग्रेडिएंट होता है, जबकि जो नॉर्मल कफ सिरप है वेट कफ के लिए, तो उसके अंदर जो हम अभी यहाँ पे देख रहे हैं ये इंग्रेडिएंट्स रहते हैं कि अमोनियम क्लोराइड रहेगा, डाइफिनहाइड्रामिन रहेगा, इथेनॉल, सोडियम साइट्रेट वगैरह वेट कफ सिरप के लिए रहेंगे। सेकंड जो है वो चेस्टोन कफ सिरप है कि जिसके अंदर ब्रोमहेक्सिन 4 ml जितना है 5 ml के अंदर, क्लोरफिनारामाइन रहता है, गुएफेंसिन रहता है, और ये मेनली एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे जो है वो काम करता है, और जो म्यूकस जो होता है जमा हुआ आपके फेफड़ों के अंदर, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर, तो उसको बाहर निकालने में हेल्प करता है। और ये प्रिपरेशन जो है वो सिप्ला लिमिटेड बनाता है और इसका भी डोज है 5 ml 2 times a day। तो ये स्पेशली जो वेट कफ होता है, मतलब कि जो गीली खांसी कहा जाता है, कि ऐसी खांसी की जिसके अंदर आपको बलगम भी आता है, म्यूकस आता है, तो उसके लिए ये कफ सिरप यूज़ की जाती है। उसका सेकंड वर्जन है चेस्टोन CS की जिसके अंदर क्लोरफिनारामाइन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फान है, कि जो स्पेशली ड्राई कफ के लिए फॉर्मुलेशन बनाती है कंपनी। तो यहाँ पे आपको खास ध्यान ये रखना है कि बॉटल के ऊपर भी लिखा हुआ होता है, खासकर कि इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए थे उस पर से आपको पता चलता है कि अगर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान उसके अंदर है, क्लोरफिनारामाइन भी है, तो आप ये समझ लो कि ये स्पेशली ड्राई कफ के लिए यूज़ की जाती है। ऐसी खांसी की जिसके अंदर म्यूकस नहीं आता, सिर्फ और सिर्फ आपको खांसी आती है, और इतनी ज़्यादा खांसी आती है कि आपकी डेली रूटीन एक्टिविटीज़ पे असर पड़ता है। तो जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फान उसके अंदर है वो एंटीटसिव के तौर पे काम करता है, कि जो खांसी आती है तो उसको रोकता है, और इस तरह से वो आपको ड्राई कफ के जो सिम्टम्स होते हैं उसमें से रिलीफ देता है। और ये भी सिप्ला लिमिटेड ही मैन्युफैक्चर करता है, कि जिसका डोज रहता है 5 ml दिन में 2 बार। तीसरा जो है वो कॉप्सिल कफ सिरप है, कि जिसके अंदर डाइफिनहाइड्रामाइन रहेगा, एमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट, और इसके मैन्युफैक्चर है सिप्ला लिमिटेड। और ये पेशेंट 5 ml जितना लेता है दिन में 2 बार। और ये आप जो कॉमन कोल्ड और कफ की जो कंडीशन होती है, और स्पेशली जो वेट कफ जो होता है, इसके अंदर ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी यूज़फुल एंड इफ़ेक्टिव साबित होती है। चौथा जो ऑप्शन है वो है एस्कोरिल LS कफ सिरप। तो ये वेट कफ के लिए, कि जो एक्सेसिव म्यूकस समझो कि आपके लंग्स के अंदर, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर जमा हुआ है, तो उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स रहते हैं, एम्ब्रोक्सोल रहता है, लिवोसाल्ब्यूटामोल रहता है, और गुएफेंसिन। तो अगर आप 5 ml लेते तो उसके अंदर इतना कंटेंट रहता है ये सभी मेडिकेशंस का, और ये स्पेशली आपको वेट कफ में से राहत देता है। और इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल इसके मैन्युफैक्चर है, और ये मेडिकेशन भी 5 ml ली जाती है दिन में 2 बार। वीडियो के बीच में आपको बता दूं कि हमारी सेकंड चैनल जो हमने बनाई है उसको सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, और वहाँ पे देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ हिंदी में एक्सप्लेन किए हुए स्टोरी के साथ। फिर एस्कोरिल का एक दूसरा फॉर्मुलेशन है D+ करके, कि जो स्पेशली ड्राई कफ एंड एक्सेसिव कफिंग के लिए है, कि ऐसा कफिंग, ऐसी खांसी की जिसके अंदर ना ही कोई म्यूकस है, ना ही कोई फ्लैम है, मतलब कि बलगम नहीं है, जस्ट आपको सिर्फ सूखी खांसी आती है, तो उसके अंदर फिनाइलेफ्रिन रहेगा, क्लोरफिनारामाइन मेलेट रहेगा, एंड डेक्स्ट्रोमेथोर्फान रहती है। और इसके भी मैन्युफैक्चर है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल, और 5 ml दिन में 2 बार ली जाती है। पांचवा ऑप्शन है कोरेक्स का। तो कोरेक्स का DX करके जो फॉर्मुलेशन है वो ड्राई कफ के लिए है, तो उसके अंदर क्लोरफिनारामाइन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान रहता है, और इसके मैन्युफैक्चर है फाइजर लिमिटेड, और ये भी 5 ml दिन में 2 बार के तौर पे ली जाती है। फिर कोरेक्स ही एक दूसरा फॉर्मुलेशन बनाता है, कि जो वेट कफ के लिए है, तो उसके अंदर इंग्रेडिएंट रहता है एम्ब्रोक्सोल रहता है, लिवोसाल्ब्यूटामोल और गुएफेंसिन। तो यहाँ पे आप देखो कि वेट कफ के लिए ऐसे मेडिकेशंस चाहिए कि जो एक्सपेक्टोरेंट हो, ब्रोंकोडायलेटर हो और म्यूकोलाइटिक हो। तो ये कॉम्बिनेशन यहाँ पे आपको ये कोरेक्स LS के अंदर जो है वो मिल जाता है, और इसके मैन्युफैक्चर है फाइजर लिमिटेड। और ये मेडिकेशन आप 5 ml दिन में 2 बार जो है वो यूज़ करते हैं। तो जब भी कफ सिरप परचेस की जाती है तो ये खास ध्यान रखना चाहिए कि आपको कौन से टाइप की खांसी है, आपको वेट कफ है या ड्राई कफ, तो उसी के हिसाब से मेडिकेशन लेनी चाहिए।
अब ये दवाइयाँ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि आप ये मेडिकेशन लंबे समय तक लेते हैं तो आपको कन्फ्यूज़न जैसा फील हो सकता है, स्किन सोर्स बन सकते हैं, मतलब कि स्किन के ऊपर आपको रैसेस बन सकते हैं, एक्सेसिव सलाइवेशन, मतलब कि आपके माउथ के अंदर जो है वो सलाइवा जो है वो बढ़ सकती है। ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। फिर फटीग, मतलब कि आप थकान कमजोरी जैसा महसूस करते हैं। फिर कई बार कुछ लोगों को दस्त हो जाते हैं, नोज़िया वॉमिटिंग जैसा फील करते हैं, पेट में दर्द जैसा, या फिर एसिड रिफ्लक्स या फिर एसिडिटी जैसा भी कुछ लोग फील करते हैं। आपके हार्ट बीट्स इरेगुलर हो सकते हैं। फिर कई बार कफ सिरप लंबे समय तक लेने से आप लंबनेस जैसा फील कर सकते हैं, मतलब कि आपको कुछ सेंसेशन नहीं हो रहे ऐसा फील करना। फिर टिंगलिंग जैसा होना, आपको पेन होना, वीकनेस जैसा फील होना आपके हाथ और पैरों में, जैसे कि हाथ और पैरों में कोई जान नहीं है, वहाँ के टिंगलिंग जैसा होना, वहाँ पे कंपन होना, जैसे साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं। और कुछ लोगों को इसके कारण सीवियर हेडेक भी हो जाता है। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप करती है ये कफ सिरप दवाइयाँ। तो ऐसे ही सीखे मेडिसिन कोर्स में दवाइयों के बारे में, उनके डोज, साइड इफ़ेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस को सीखे 1 साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, सरल भाषा में फार्मारोक्स के ऐप ऊपर। तो एंड्रॉइड यूज़र एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स के लिए डाउनलोड करें हमारी ऐप या फिर हमें व्हाट्सएप करें, और 9016312020 पे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। हॉलीवुड टू हिंदी एक्सटेंड हमारा सेकंड चैनल है। गुड लक एंड ऑल द बेस्ट।